إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وأمرهم شورى بينهم وكذلك يقول وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. حاضرین جمعہ، خواتین اسلام، سورۃ شورا کی ایک چھوٹی سی آیت کا ٹکڑا پڑھا میں نے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مسلمانوں کے معاملے آپس کے مشورے سے طے ہوتے ہیں. دوسری بھی ایک آیت میں نے پڑھی، اس کا رند اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں مسلمانوں، تمہارے پاس اگر کوئی خبر آتی ہے، اچھی خبر یا ناپسندیدہ خبر، کیا کرنا؟ پھیلانا نہیں. جو اہل علم ہیں، جو اہل دانش ہیں، ان کے پاس جا کر پوچھنا، ان سے رائے لینا کیا کرنا ہے. تم ایسا مت کرو آئندہ، ایسے اللہ نے فرمایا. دوسری آیت جو میں نے پڑھی تھی، اس کے اندر اللہ فرماتے ہیں جب ان یہودیوں کے منافقوں کے پاس کوئی بھی خبر آتی ہے تو اس کو لے کر اڑتے ہیں، تحقیق نہیں، کچھ بھی نہیں. عام طور پر فسادات جو ہوتے ہیں ایسے ہوتے ہیں، فرض کیجئے کسی جگہ تھوڑا سا لڑائی جھگڑا ہو گئی، سمجھیے کسی روڈ میں ایک مسلمان تھا ایک نان مسلم تھا، بات چیت ہوئی، ایک دوسرے کو تھپڑ بھی مار دیے، فوراً جا کر محلے میں ادھر ادھر چرچا کریں، قتل کر ڈالے مسلمان کو، فلاں لوگ کے اس کی وجہ سے فسادات ہوتے ہیں. دوسرے محلے والے مارے کیا، قتل کیا، ہم بھی ماریں گے، ہم بھی قتل کریں گے، کتنے فسادات ہوتے ہیں. اس لیے اللہ نے حکم دیا کوئی بھی ایک چیز آئے تو تحقیق کرنی چاہیے، تحقیق کرنی چاہیے. اگر ہر محلے کے اندر مسلمانوں کا ایک ذمہ دار ہو، اگر ایسا کریں کتنا اچھا ہوگا جی. مسلمانوں کا ایک ذمہ دار ہو ایک محلے میں، کچھ بھی خبر بھی فون کر کے پوچھے، بھائی ایسی خبر ہے، ٹھیک ہے کیا؟ نہیں بھی غلط خبر ہے، ہو گیا قصہ ختم. ایسا ہوتا تو بہت اچھا ہوتا، لیکن منافق ایسا نہیں کرتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ احد کے اندر بہت زخمی ہو گئے تھے، آپ کے دانت بھی شہید ہوئے، لوہے کا خود کا دانت آپ کے پیشانی میں دھس گیا، بڑی مشکل سے اس کو نکالے اور جب چٹائی جلا کے اور خون کو دبائے، ایسا ہوتے ہی فوراً لوگوں نے مشہور کر دیا، او محمد کو مار دیے قتل کر دیے، محمد کو مار دیے قتل کر دیے. کافروں نے اسے کہا، کچھ بے صبر مسلمان بھی پریشان ہو گئے کہ اللہ کے رسول شہید ہو گئے، اللہ کے رسول شہید ہو گئے. ایسے چرچا ہونے لگا، کوئی بھی خبر آتی، جہاد کو جاتے صحابہ جیتے تو بھی ہارے تو بھی، ان لوگوں کے آنے سے پہلے غلط خبریں اس میں مدینہ میں پھیلاتے تھے یہ منافقین. تو لہٰذا علماء کی ذمہ داری ہے یا عوام کی ذمہ داری ہے، کوئی بھی مسئلہ اس طرح کا آیا علماء سے رجوع. لرسولی و اولی الامری، رسول کی طرف لوٹاؤ، ان کو بتاؤ ایسے ہوا، اور جو تمہارے ذمہ دار ہیں جیسے علماء وغیرہ ان سے بتاؤ وہ کیا کرنا ہے کریں گے، اگر ایسا نہیں کریں گے تو نقصان بہت ہوگا. کئی دنوں سے ہمارے ملک کے اندر سمجھیے حجاب کا مسئلہ مسلسل چل رہا ہے، ہائی کورٹ کا فیصلہ آ بھی گیا، تب بھی بہرحال بہت سارے نقصانات. کہ پانچ چھ لڑکیوں کا مسئلہ تھا، اگر ایسا مسئلہ تھا تو علماء سے پوچھتے نا، مسلم پرسنل لا بورڈ کو اطلاع دیتے کہ اس طرح کا مسئلہ کیا کریں.
बोलते अपने बच्चियों को रोको, हम सोचते हैं सोच के बताएंगे, कोई नहीं बताए, ना उलमा से पूछे, ना मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड से पूछे, ना फिका अकेडमी से पूछे, किसी से नहीं। इस मुल्क के अंदर मुसलमानों के जितने मसाइल हैं उनके हल करने के लिए उलमा का एक बोर्ड है, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, उसके अंदर सब हैं, हनफी भी हैं, शाह अहलदीस भी हैं, शिया भी हैं, सब हैं। कुछ भी होता है तो वो लोग फैसला करते हैं, वो लोग मशवरा देते हैं, कोई मशवरा तो दिए नहीं ये लोग। कुछ लोग सियासी लोग को है इसमें दखल दे के कहा कि साहब नहीं, ये हमारा कानून है, ये हमारा हक है, हम इसको ले कर रहेंगे, हम इसको जीत कर रहेंगे। ये सब जीत करने से कितना मसला बिगड़ गया, कितनी बच्चियों का नुकसान हुआ, नुकसान हुआ दुनिया के एतबार से, दीन का तो कोई नुकसान नहीं हुआ। दीन का नुकसान कैसे नहीं हुआ, वो अंग्रेज़ी तालीम हासिल करने के लिए जा रही थी, जायज़ है अंग्रेज़ी तालीम का हासिल करना, कोई हरज की बात नहीं है। अगर दीन से रोक देते, मदरसे को नहीं जाना, इल्म नहीं हासिल करना, तो वह आखिरत का भी दीन का नुकसान होता। यह चंद बच्चियों की वजह से कितना बड़ा नुकसान हुआ। इसका क्या तरीक़ा था, ठीक है उतने दिन के लिए रुक जाते, फिर जो है अपना कानूनी हक मांगते अदालत से, कोर्ट से, कि साहब हमारी बच्चियों का मसला है, ड्रेस कोड क्या है, अगर आपने दस्तखत किया है फारम के ऊपर कि आपको जो है ड्रेस कोड का ख्याल करना पड़ेगा जब भी आपका दाखिला देंगे, आपने दस्तखत कर दिया तो उसकी पाबंदी भी करनी चाहिए ना, यहाँ हमारा ड्रेस कोड ये है, यही पहन कर आना, किसी और से आप उम्मीद नहीं रख सकते कि वो मदद करेंगे, हम मदद करेंगे, कोर्ट मदद करेगा, नहीं। आपके लिए तो ऐसा हुक्म दिया जाएगा कि सब बच्चियाँ निकाब डाल कर नहीं आएंगे, और उसी तरह वो जो गेरुए रंग का शाल वगैरह ओढ़ कर नहीं आएंगे। अगर कोई हिंदू बच्ची है वो खशका लगा के आती है, बोट लगा के आती है, वो भी उनकी निशानी है ना, आप उनको पाबंदी करेंगे कि साहब नहीं लगा के आना, ये जमहूरी मुल्क है, कॉलेज के अंदर नहीं आना, उसकी पाबंदी करेंगे क्या? कोई तागा वागा बांध के रखा होगा, कोई लड़की बांध के रखे, उसको मना करेंगे ये तागा सब निकालो, कैसे कहेंगे? हाँ अगर ये होता कि साहब ये लड़कियाँ ब्लाउज पहन के न्याएँ, उसकी वजह से ख़राबी बहुत होती है, नौजवान गुमराह होते हैं, सब साथ देते ना, वो ना करके ख़ास कर चंद लोगों का ख्याल करके इनको तकलीफ़ पहुंचाना है। ये गोया लोग चाहते हैं रोज़ एक एक इशू, रोज़ एक एक मसला पैदा होता रहे ताकि मुसलमान इसी में उलझें, डरें, डर कर जो है हमारी बात माने, हमको वोट डालें, हमारे ग़ुलाम बन कर रहें। अब उनके कानून में है ही वैसा कि सब दलित जो होते हैं इंतहाई हकीर, ये एक दलित में कितनी जाते होते हैं, मसलन दलित है हजाम भी है, धोबी भी है, कितनी जात, ये कि किसके अंदर चारों में से कितनी जातें होती हैं, उनको हमेशा परेशान करना, वो हमारे ग़ुलाम हैं, ग़ुलाम की तरह रहना, ऐसा सब करके उनकी किताबों में लिखा है। अब वो दलित को नहीं सता सके तो मुसलमानों को सता रहे, उनको कह रहे ग़ुलाम बन के रहो, इस मुल्क के अंदर तुम्हारी कोई हैसियत नहीं है, तुम दूसरे नंबर के शहरी हो, क्या क्या सब बनाते, रोज़ाना एक मुसीबत परेशानी एक मसला छेड़ के सबको परेशान किए हुए हैं चंद सालों से। पहले भी ऐसे हुआ था लेकिन इतनी ख़तरनाक सूरत हाल नहीं थी, कम थी, बहुत कम थी, लेकिन पिछले 8-9 साल से आप देखते हैं किस कदर तबाही बर्बादी मुल्क की हो गई, और मुल्क कितने पीछे चला गया तरक्की करते करते। ये सब कैसे है? इसलिए कि ये कौम को सताने परेशान करने के लिए सारी हुकूमत लगी हुई है, सारे हुकूमत के लोग लगे हुए हैं। वो सीए का मसला था, कितना उसके अंदर नुकसान हुआ। तो मैं ये कह रहा था कोई भी मुश्किल बात आती है तो उलमा की तरफ रुजू करते, अब तो वैसा नहीं है, सियासी लोग हैं, सियासी लोग मसले में खुद पड़ते हैं, बास मरते वो खुद इस मसले को उछालते हैं, उछाल के फिर अपना नाम पैदा करते हैं, हम सियासत में आगे हैं पीछे नहीं हैं। भाई उलमा से ना पूछना है, सियासी लोगों से क्या पूछना है,
सियासी आदमी मर जाएगा, वो आके उलमा ही ना उसकी जनाजे की नमाज़ पढ़ाएंगे। उलमा के सब मोहताज हैं, सियासत के मोहताज नहीं हैं। और उलमा सियासत भी जानते हैं, मसाइल भी जानते हैं, कानून भी जानते हैं, इसीलिए तो ये सब बोर्ड बनाया गया है। बहरहाल बातें तो ऐसी हो रही हैं, हमेशा परेशानी में मुब्तला रहते हैं मुसलमान, और सब डरते रहते हैं, पता नहीं किस वक्त क्या होगा। ये अल्लाह की मेहरबानी है, हमारे जुनूब के अंदर बहुत सारी मुसीबत और परेशानियों से सब बचे हुए हैं, मुसलमान भी गैर मुस्लिम भी बचे हुए हैं। यहाँ वो मुसीबत और परेशानी नहीं है, अगरचे के बहुत कम तादाद में मुसलमान हैं, 6-7% होंगे, 8% होंगे तमिलनाडु में, फिर भी ऐसी मुसीबत परेशानी यहाँ भी नहीं है, ना आंध्रा में है, ना केरला में है, ना तेलंगाना में है। अलबत्ता कर्नाटका के अंदर जहाँ उनकी हुकूमत होती है, वहाँ थोड़ा सा परेशानी सबको होती है, इसलिए वो इलेक्शन की बहुत अहमियत है, वोट डालने की भी बहुत अहमियत है, वरना ज़ालिम हुकूमत आके सर पर सवार हो जाएगी, फिर उससे छुटकारा पाने के लिए 5 साल लगेंगे। अल्लाह से दुआ कर, अल्लाह ताला हम सबको सही समझ बूझ अता करे, और जो लोग के हमको परेशान करना चाहते हैं अल्लाह उनको परेशान करे, जो हमको ख़त्म करना चाहते हैं अल्लाह उनको ख़त्म करे। अल्लाह ताला सारे मुसलमानों को हर किस्म के फितने से, हर किस्म के आजमाइश से, हर किस्म की मुसीबत बला से अल्लाह ताला मुसलमानों की और सारे लोगों की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला हमें हक़ पर कायम रखे, हक़ के लिए कोशिश करने वाले बना दे हमको भी। अल्लाह ताला हमको ईमान की हालत में रखे, ईमान की हालत में अपने पास बुला ले। अकुल क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरू इन्नहु वल गफूरुर रहीम।